दोस्तों आज की वीडियो हम बात करेंगे टोरेक्स BR सिरप के बारे में, जो कि 100 ml की बॉटल में आता है और जिसका MRP दोस्तों 93 रुपये के आसपास है, जिसे टर्क्यू फार्मास्यूटिकल्स के द्वारा बनाया गया है। दोस्तों इसमें मिला हुआ इसका कॉम्पोजिशन, इसमें टर्बुटालिन सल्फेट मिला हुआ है 2.5 mg, ब्रोमहेक्सिम हाइड्रोक्लोराइड मिला हुआ है 8 mg और गुआफेंसिन मिला है दोस्तों 100 mg। ठीक है, अब इस सिरप का यूज़ किया जाता है आपको वेट कफ की खांसी है ना, ब्रोंकाइटिस है और साथ में हल्की फुल्की सर्दी, गले में खराश है, तो उसके इलाज में इसे दिया जाता है। दोस्तों टोरेक्स सिरप नामी से काफ़ी है ना, ये बहुत ही चर्चित, पॉपुलर और साथ में रिजल्ट देने वाला सिरप है।